हुआ भाई, क्यों गुस्से में घूम रहा है तू? एक तो 3 दिन से मुझे बंद रखा हुआ है, बाजरा भी इतना सड़ा हुआ दिया, छोड़ूंगा नहीं तुझे मैं। नहीं क्यों, तो खा लेता ना, वही तो खाता रहता है। इतना अच्छा तो बाजरा दिया था। बदबू आ रही थी उसमें से। कोई नहीं, रुक रुक मैंने तो रुक, खुद चेक किया था। ये ले खड़ मारी तुझे। मैंने तो चेक किया था, कोई बदबू नहीं आ रही थी। नखरे कर रहे थे, नखरे हो गए हैं खाने पीने में, मुझे पता है सब। मेरे नखरे नहीं हुए, चप्पल दिखा रहा है मुझे, चप्पल। चप्पल इतनी चप्पल दिखा हटा तो ले, तू लड़ नहीं तो क्यों रहा है? छोड़ूंगा नहीं तुझे। चप्पल हटा के, चप्पल हटा के बात कर, नहीं नहीं, चप्पल मैं हटा के चप्पल नहीं बात कर। हटाऊंगा। मैं चप्पल नहीं हटाऊंगा। तू हटा तू पहले चप्पल, मुझे बता, क्यों नहीं खाया तूने? चप्पल हटा, तेरी चप्पल को तो मैं तोड़ दूंगा। हटा। चप्पल नहीं हटाऊंगा। शाबाश शाबाश, फिर